अस्सलाम वालेकुम टू ऑल बाइकर बॉयज़। आप सब लोग कैसे हैं? आई होप सो खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए न्यू वीडियो लेके आया हूं और आज की वीडियो मोटो ब्लॉगर्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप हेलमेट के अंदर एक एक्शन कैमरे का माइक कैसे लगा सकते हैं ताकि आप बुरा भी ना लगे, अच्छे तरीके से लग जाए। दूसरा ये कि एक्शन कैमरा जो आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं साथ में माइक भी लगा होता है, तो माइक बहुत सारा नॉइज़ी होता है, तो हवा की वजह से इसके बहुत ज़्यादा नॉइज़ आता है। तो वीडियो एडिटिंग होती है ना, वो एक हद तक हो सकती है, उसके बाद जो है ना वॉइस पे आप काम नहीं कर सकते। तो बहुत ज़्यादा नॉइज़ आती है। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मैंने कैसे उसको वॉइस नॉइज़ को बिल्कुल ख़त्म किया है और एक एक्शन कैमरे के साथ साथ जो है ना माइक भी बहुत अच्छा तरीके से काम कर रहा है, तो आप बहुत अच्छे तरीके से एक जो है ना मोटो व्लॉगिंग कर सकते हैं। और उसके अलावा मैं बताना चलूँ कि मैं आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोज़, टेक्निकल वीडियोस, बाइक से रिलेटेड बहुत सी बनाता रहता हूँ। बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ आप लोगों को एक अच्छी इन्फॉर्मेशन और अच्छी वीडियो बनाने के लिए। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार आप मेरे वीडियो जाके ज़रूर देख लें। इंशाल्लाह आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी और आपको मजबूर करेगी कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चलूँ कि किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हेलमेट ऑफ कोर्स, और इसकी मैंने पैडिंग हटा दी है ताकि आप लोगों को सही तरीके से नज़र आ सके। और इसके बाद आपका टेप आ जाता है, पैकिंग टेप, बहुत अच्छा टेप है ये। फिर सीज़र, माइक, कैमरा, चेन माउंट, ठीक है, पहले ये माउंट फिर चेन माउंट, और उसके बाद ये कवर्स है क्या, ताकि आपका लेंस वगैरह जो है ना ख़राब ना हो। तो ये बहुत ज़्यादा चीज़ है, अभी से लगा लेते हैं, ठीक है। और माइक के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा थोड़ा कि ये माइक बहुत ज़्यादा अच्छे से मैंने पहले भी बताया कि ये बहुत ज़्यादा नॉइज़ी होता है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव माइक है, इतनी अच्छी क्वालिटी शायद नहीं है। तो बहुत ज़्यादा हवा से जो है ना जो आवाज़ आती है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, तो वीडियो में बहुत ज़्यादा नॉइज़ होती है, तो एक हद तक आप एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैंने इसके लिए जो है ना टॉय का है ये फर वगैरह मैंने उतार के मैंने इसको काट लिया माइक के बराबर जितना मुझे चाहिए था। उसके बाद मैंने जो है ना इसको सी लिया ऊपर से और साइड से, फिटिंग में बिल्कुल सिया। और उसके बाद फिर ये मेरे पास एक चाबी चेंज था, उसके ऊपर ये डेड कैट फर जिसे हम कहते हैं, तो ये मैंने उसके मुताबिक काट के ऊपर से सी ली और साइड से सी ली। बिल्कुल फिटिंग में आई है, बिल्कुल ज़बरदस्त फिटिंग में बैठी हुई है दोनों। तो दो लेयर्स हैं, ये पीछे पहले ब्लू है और उसके बाद ब्लैक है, वो डेड कैट। तो फिर भी इसकी आवाज़ बहुत तेज़ है और थोड़ी बहुत नॉइज़ है मामूली से, जो कि नॉर्मल है, वो होती है क्योंकि आप हैंड बाइक जाते हो, बाइक चलाते थोड़ी बहुत हवा की नॉइज़ होती है, वो हटाई जा सकती है एडिटिंग से, ठीक है। और चलें शुरू करते हैं। मेरे कैमरे की कुछ ऐसी सेटिंग है कि वो इस तरफ आएगा, हमें माइक जो है इस तरफ लगाना है, और जो इसका दूसरा हिस्सा है वो यहाँ से आएगा, ठीक है। तो क्या करते हैं, सबसे पहले कि ये लगा लेते हैं यहाँ पे, और ये जो बाकी का है यहाँ पे वो इस के नीचे डाल देते हैं, पैडिंग के नीचे। उसके बाद यहाँ से आते हुए यहाँ से वेंट वाली साइड से हमें इस तरह निकाल लेना है ताकि ये आसानी हो जाए। और ये जो तार है ये हमारी पैडिंग के नीचे से छुपेगी, लेकिन उससे पहले हमें स्कॉच टेप वगैरह लगाना है। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने लगा दिया स्कॉच टेप, और बहुत ज़बरदस्त स्कॉच टेप है ये, आप देख सकते हैं। ये यहाँ पे मैंने लगा दिया है ऐसे, यहाँ पे इस तरीके से मैंने सब स्कॉच टेप वगैरह छोटा छोटा करके थोड़ा चिपका दिया, और इतना बुरा नहीं लग रहा है। ये सब जो है ना पैडिंग के नीचे छुप जाएगा। सो अब मैं दूसरी साइड वाली जो है ना तार लगाता हूँ यहाँ पे। तो उससे पहले भी जो है ना मैं यहाँ पे पहले कैमरा लगा लूँ। मैंने फ़िट कर लिया ये
कैमरा इसके ऊपर माउंट लगा दिया और अब ये मैं लगा लूँगा। ओके, आसानी हो जाए। ओके, यहाँ से मैंने टाइट कर लिया। ये मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि मुझे पता चले कि मैंने कितना तार रखनी है और कितनी तार नहीं रखनी। सही है। सो ये माउंट लग गया है और मैंने ये तार जो है ना यहाँ से सुराख में से निकाल के और ये यहाँ से इसकी क्लिप में से गुजार लिया है, तो ये ऐसे लग जाएगी। ठीक है, ये ऐसे लग जाएगी तार। यहाँ से मैं थोड़ी तार अगर ज़्यादा हो गई तो मैं खींच लेता हूँ। सही है, थोड़ी सी छोड़ूंगा ताकि ये तार ख़राब ना हो। ठीक है, अब हमें पूरा एस्टीमेट मिल गया कि हमें कितनी तार छोड़नी है और कितनी तार अंदर रखनी है। सही है। सो अब ये तार मैंने अंदर रख लिए, बकाया तार ये मैं इसके जो पैडिंग है इसके नीचे रख लाऊं। ठीक है, फ़िलहाल मैं इस पैडिंग को बंद नहीं कर रहा। यहाँ से मैं इसको स्कॉच टेप के साथ तार को चिपका दूंगा। तो जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं, मैंने दोनों साइड पे जो है ना टेप वगैरह लगा दिया है और तार जो है ना इसके साथ चिपका देती है। तो टेप ज़रा थोड़ा ज़्यादा हो गया है, लेकिन नो वरीज़, ये सारा जो है ना छुप जाएगा पैडिंग के नीचे। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कैसे। ये जो एक्स्ट्रा तार थी तो मैंने अंदर इसके घुसा दी और ये यहाँ पे पैडिंग लग गई इसकी। सही है। सेटिंग तैयार हो गई, माइक लग चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये माइक है यहाँ पे लग चुका और आप देख सकते हैं कि एक स्कॉच टेप भी नज़र नहीं आ रहा। सही है। सो ये थी आज की वीडियो। राइट सेफ, अपना ख्याल रखें एंड अल्लाह हाफ़िज़।